हाफिज बॉलर, अच्छी बात। अमीर हमजा पहला बॉल, लेट्स स्टार्ट। पहला बॉल, पहला छक्का। वेलकम टू डीपीए। अमीर हमजा वंस अगेन और क्लीन बॉल कर दिया वहां पर माया को। उस्ताद दौड़े, अंपायर को क्रॉस किया और पहला छक्का खुशहाल खान के बल्ले से। शॉट किया गया हवा में, क्या कैच आउट होंगे हाफिज आकिब? जी हाँ, हाफिज आकिब जाएंगे वापस और खो चुकी है।